हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका मेरे चैनल किचन मेनिया में। आज हम बनाने जा रहे हैं वेजी पफ, जो खाने में तो बेहद ही स्वादिष्ट होते हैं और साथ ही साथ हेल्दी भी होते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो इसे सब्सक्राइब करना ना भूलें और वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कर दें। चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पे मैंने 1 कप मैदा लिया है, उसमें मैं स्वाद अनुसार नमक डाल रही हूँ और इसे अच्छे से मिक्स कर लूँगी। अब बीच में हमने एक वेल बना लेना है और उसमें हम 2 से 3 चम्मच ऑयल डाल देंगे। इस प्रोसेस को मोइन लगाना कहते हैं। ये लगाना बहुत ज़रूरी है, इससे हमारा डो सॉफ्ट बनेगा और अच्छी तरीके से इसे मिक्स कर लेना है। यहाँ पे थोड़ा थोड़ा करके हम पानी डालेंगे और इसे अच्छे से इसका एक डो बना लेंगे। डो हमें बहुत हार्ड नहीं बनाना है, सॉफ्ट डो बनाना है। देखिए डो बनके हमारा यहाँ पे रेडी हो गया है। अब हम इसे 5 से 10 मिनट के लिए कवर करके रख देंगे और इसे रेस्ट करने देंगे। तब तक हम अपनी स्टफिंग तैयार करते हैं। स्टफिंग के लिए हम यहाँ पे पैन में 1 चम्मच बटर डाल रहे हैं। बटर मेल्ट हो जाएगा, फिर इसमें 2 चम्मच घी डाल देंगे, देसी घी। इससे टेस्ट बहुत ही बढ़िया हो जाएगा हमारी स्टफिंग का। अब हम इसमें 1 स्मॉल साइज प्याज बारीक कटी हुई डाल रहे हैं और उसे अच्छे से सौटे कर लेंगे। तब तक पकाएंगे जब तक ये हल्की पिंक कलर की ना हो जाए या फिर ट्रांसल्यूसेंट ना हो जाए। अब आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारी प्याज ट्रांसल्यूसेंट हो गई है या फिर लाइट पिंक कलर की हो गई है। अब हम इसमें एक आधा कैप्सिकम चॉप किया हुआ डाल देंगे। कैप्सिकम को भी बहुत बारीक चॉप किया है। आप इसमें वेजीज अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग भी डाल सकते हैं और इसे ज़्यादा कलरफुल बनाना चाह रहे हैं तो रेड और येलो कैप्सिकम्स भी आते हैं, उन्हें भी डाल सकते हैं। अब यहाँ पे मैंने इसमें 1/2 कप बॉइल्ड कॉर्न्स डाल दिए हैं और इन्हें अच्छे से 1 से 2 मिनट तक के लिए पकने देंगे। अब यहाँ पे 1/2 टेबल स्पून मैं यहाँ पे चाट मसाला, 1/2 टेबल स्पून कश्मीरी लाल मिर्च और 1/2 टेबल स्पून ब्लैक पेपर यानी कि काली मिर्च डाल रही हूँ और नमक स्वाद अनुसार। ये सभी चीजें डाल के अच्छे से मिक्स कर लीजिए और 1 मिनट तक इसे और पकने दीजिए। अब इसे गैस पे से उतार लीजिए और इसमें 1 टेबल स्पून टोमेटो केचप डाल के अच्छे से मिक्स कर लीजिए। चलिए अब हमने जो डो प्रिपेयर किया था उसके छोटे छोटे पोर्शंस लेके हम उसे रोल आउट कर लेंगे। ज़रूरी नहीं है प्रॉपर गोल ही हो आपको, क्योंकि इसमें स्टफिंग भरनी है, फिर आप इसे शेप देंगे तो ज़रूरी नहीं है कि आप इसे प्रॉपर गोल ही बनाएं। अब इसमें हम 1-1 चम्मच जो हमने स्टफिंग तैयार करी है वो बीच में फिल करते जाएंगे। ज़्यादा फिल मत करिएगा वरना वो फट जाएगा। जब हम उसे फ्राई करेंगे तो उसके फटने के चांसेस होंगे। ऊपर से हम इसमें थोड़ा टेस्ट बढ़ जाए इसलिए ग्रेटेड चीज़ डाल रहे हैं। आप अगर चीज़ लवर हैं तो चीज़ की क्वांटिटी इंक्रीज कर सकते हैं। अगर आपको चीज़ नहीं पसंद तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं, ये टोटली ऑप्शनल है। अब हमने यहाँ पे एक स्लरी बना ली थी मैदे और थोड़े से पानी के साथ, उसको इसमें लगा देंगे अच्छे से ताकि ये अच्छे से स्टिक हो जाए और दूसरी साइड रखने से पहले पूरे एरिया में लगा लेंगे। हम इसे एक रेक्टेंगुलर शेप दे रहे हैं। आप अपनी पसंद से जो शेप चाहें वो शेप बना सकते हैं या जो शेप आपके बच्चे को पसंद आए वो बना सकते हैं। अब
अब इसी तरीके से हम बाकी सारे भी तैयार कर लेंगे और साइड में रख देंगे। थोड़ी देर बाद हम इसे साइड से डिज़ाइन देना शुरू करेंगे। ये भी टोटली ऑप्शनल है, आपको पसंद हो तो आप दीजिए, कोई और डिज़ाइन भी देना चाहें तो दे सकते हैं। याद रखें कि फोक को हमें सिर्फ लाइटली प्रेस करना है, उसे उसमें पुश नहीं करना है। अगर हम उसमें पुश कर देंगे तो उसमें होल्स हो जाएंगे, जो कि फिर फ्राई करने के टाइम उसे वो फट जाएगा। अब हम यहाँ पे बहुत ही गर्म ऑयल में इसे फ्राई कर लेंगे। फ्राई करते टाइम फ्लेम मीडियम रख सकते हैं और इन्हें तब तक फ्राई करें जब तक ये दोनों साइड से अच्छे गोल्डन ब्राउन नहीं हो जाते। देखिए अच्छे से गोल्डन ब्राउन होना शुरू हो गए हैं, पर इन्हें दोनों साइड से हमें अच्छे से गोल्डन ब्राउन कर लेना है। देखिए अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो चुके हैं और अच्छे क्रिस्पी लग रहे हैं। तो अब इन्हें हम अपनी एक प्लेट में निकाल लेंगे और अच्छे से सर्व करेंगे। आप चाहें तो इसे केचप के साथ, चटनी के साथ या किसी डिप के साथ भी सर्व कर सकते हैं। आइए आपको एक खोल के दिखाते हैं कि अंदर से कैसा बना है। ये देखिए अंदर से कितना कलरफुल लग रहा है, बच्चे अपने आप को रोक ही नहीं पाएंगे इसे खाने से।